इकोनॉमिक्स को देखो। मोबाइल दो जी, वो देखो मैं से यही है। कौन सा वही वाला ना जो एक चढ़ गए थे ना, हाँ, एक चढ़ गए थे ना। पता नहीं यार ना। हाँ सहारनपुर वाला ला दो जी, जल्दी दो ना। वही वाला पुराना वाला ना। हाँ मेरे को देखना है मैप। क्यों क्या है दिखा रही है स्टार। क्यों मार के कहाँ से जाना है? 16 किलोमीटर दिखाओ तो है। अरे रुको, हाय देखा नहीं है। Sharp left onto National Highway 20. लेफ्ट लिखा है ना। ठीक है रोको, उसके बाद मैं अपना लेके ठीक है ठीक है रोको खेलने के बाद मैं अपना लेके अभी जाता कहाँ जा। अरे गड़बड़ा है माहौल है। In 600 meters, merge with National Highway 28. बंद कर दे समझ। अरे नहीं यार, ना ये नहीं, तब कौन इसके बाद है। चलो कोई बात इनके बाद वाला एक ही ऊपर जाए रहा है ना। नहीं। यार तू ना एक गजब के इंसान। दीदी रोको खेलने का मैं अपना गेम खेलूंगी ठीक है रोको भाई कहाँ नहीं तू उतरा था बाबा। दीदी रोको कहाँ गिर गया? ठीक है मैं समझ गई चुप रहे अब In 100 meters, merge with National Highway 28. In 600 meters, take the ramp to Azamgarh, Varanasi Road, Geramet, Azamgarh 1. कितने मीटर दूर है? 11 किलोमीटर। यहाँ बनाने का, चल जाएगा यहाँ इसकी यहाँ कहाँ यहाँ बनाने के लिए कहाँ है? टांडा आजमगढ़ लिखा है ना। मुझको अपना गेम खेलना है गेम अरे यार मत लेट हो जाएगी बहुत।